हेलो न्यूज़। आज की ब्रेकिंग न्यूज़ इस तरह की है। रात तकरीबन इस्लामाबाद में 1 बजे के करीब ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। दोस्तों, आज की ब्रेकिंग न्यूज़ इस तरह की है कि रात को तकरीबन इस्लामाबाद में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए थे और लोगों में खौफ हरास पैदा हो गया। दोस्तों, आज की ब्रेकिंग न्यूज़ इस तरह की है कि ज़लज़ले के झटके महसूस हुए और लोगों में खौफ हरास पैदा हो गया और लोग घरों से बाहर निकल आए। रात के तकरीबन आधी रात के वक्त दोस्तों ज़लज़ले के झटके महसूस हुए और लोग घरों से निकल आए और खौफ हरास पैदा हो गया। दोस्तों, आज की ब्रेकिंग न्यूज़ इस तरह की है कि इस्लामाबाद में ज़लज़ले की शिद्दत महसूस की गई। दोस्तों, आज की ब्रेकिंग न्यूज़